वीडियो। और गाइस अभी मैं जस्ट स्कूल से आया हूँ, थोड़ी देर हुई है, कपड़े थोड़े चेंज हो चुके हैं। ओके जल्दी सब खाते हैं खाना। खाने में अब डालते हैं अचार और पराठा, मुझे वाला पड़ा है। तो ओके गाइस डालते हैं, तो चलो। अब मजे का नेशनल का होता है वाला, अभी देखने आएगी है। अभी खाना खा के मिलते हैं। फाइनली खाना खा लिया, सही मज़ा आया भैया। भाई साहब चलो बताते हैं कैसा जा रहा है। तो अभी जल्दी जल्दी हम बाहर आपको दिखाते हैं। और बहुत मज़ा आया खाना खाने। चलो चलते हैं। और कल तो ऑलरेडी स्कूल छुट्टी है, और छुट्टी है हमारी स्कूल से कल इतना ज़्यादा लंबी थोड़ी वीडियो है। तो चलो मैंने खाना खा लिया, बाहर का मौसम इतना अच्छा है। और गाइस अभी आपको देख सकते हैं सैन आप क्या खा रही हैं, बाहर उड़ रही है बारिश। बस फिर बाहर जाके आपको दिखाती है कुछ ऐसा माहौल है। देखो भाई बिल्कुल अच्छा मौसम हो रहा है, ऊपर से बारिश आ रही है, ऊपर ठंडा ठंडा। पर देखो सन आपको दिखाऊँ ना, अभी कहीं भी नहीं है, देखिए ना आज देखिए ये बहुत कम बारिश हो रही है और अच्छा सा भी लग रहा है, देखो ना। तो चलो ठीक है वैसे अभी फिलहाल इतनी बारिश हो रही है, इतनी बारिश थोड़ी होड़ी पर, लेकिन बहुत देर की हो रही है। ये बस इतनी लगी हुई है, कभी ज़्यादा कभी कम कम, बस ज़्यादा हो ही रही है। जय जा रही है वैसे वीडियो को जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो जो इस वीडियो पे नए हैं, और जो लोग जी जो देखते रहे हैं पर लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया वो भी जाके सब्सक्राइब कर दो। ओके हाँ हमारे 90 होने चाहिए पूरे, देखते हैं 90 होते हैं या फिर नहीं। और गाइस अभी एक बनाते हैं एक शॉर्ट ऐसी, तो बस ज़ैनब की अभी गाइस इसके बगल पर ये पंखी जब मैं स्कूल में गर्मी लगती है ना तब मैं ये यूज़ करूँगी। ज़ैनब का ना न्यू वो अभी वीडियो आने वाली है। गाइस आज की वीडियो इतनी बनानी थी, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी है। नहीं टाइम तो भाई साहब अभी आने वाली है, तो चलो स्टार्ट करते हैं अगली वीडियो।